तरह भूल जाती हूँ। तो और एक मेरी कविता, एक शादी के बाद ये मैंने लिखी थी। जब माँ की बहुत याद आई तब मैंने ये कविता रात के अंधेरों में रोते हुए लिखी, रात के 2-3 बजे उठ के, वो भी तो आपको मैं ज़रूर सुनाना चाहूँगी। एक बेटी पूछ रही है तुझसे, एक बेटी पूछ रही है तुझसे, क्या मैं तेरी यादों में जिंदा हूँ माँ। एक बेटी पूछ रही है तुझसे, क्या मैं तेरी यादों में जिंदा हूँ माँ। वही तेरी कोख से जन्मे मैं भी जन्म ली हूँ, वही तेरी कोख जिसमें मैं भी जन्म ली माँ, और मेरा भाई भी। तो फिर आज मेरा भाई तेरे साथ है तो मैं क्यों नहीं माँ। एक बेटी पूछ रही है तुझसे, क्या मैं तेरी यादों में जिंदा हूँ माँ। बहुत ही इमोशनल है और आप लोग अच्छे से सुनिएगा। थैंक यू पीएम जी, थैंक यू मुमताज जी, आर्या जी, हर हर महादेव। एक बेटी पूछ रही है तुझसे, क्या मैं तेरी यादों में जिंदा हूँ माँ। तेरी कोख से जन्मे मेरा भाई भी था और मैं भी थी, तो फिर आज मेरा भाई तेरे साथ है तो मैं क्यों नहीं माँ। एक बेटी पूछ रही है तुझसे, क्या मैं तेरी यादों में जिंदा हूँ माँ। वो अलमारी में मेरे पुराने कपड़े, वो अलमारी में मेरे पुराने कपड़े, मेरा स्कूल बैग, मेरे जूते तू देखती है ना माँ। वही आंगन में मैंने अपने बचपन गुजारे, वही आंगन में खेले कूदे में बड़ी हुई, तो फिर आज साथ क्यों नहीं माँ। एक बेटी पूछ रही है तुझसे, क्या मैं तेरी यादों में जिंदा हूँ माँ। बहुत ही इमोशनल है और उन बेटियों को शायद शादी के बाद बहुत याद आती होगी ये सब। पीएम जी आप सुन रहे हैं। शायद मैं इस दुनिया के दस्तूर से अनजान थी, शायद मैं इस दुनिया के दस्तूर से अनजान थी, पर तुझे तो पता था ना माँ। शायद मैं इस दुनिया के दस्तूर से अनजान थी, पर तुझे तो पता था ना माँ। मेरी हर जीत पूरी करना, मेरे पसंद के पकवान बनाना, क्यों इतने जीत पूरी किए माँ। आज रोती हूँ अकेले सिमट कर और आंसू पोंछने कोई नहीं आता माँ। आज रोती हूँ अकेले सिमट कर और आंसू पोंछने कोई नहीं आता माँ। आज खा लेती हूँ कुछ भी, आज खा लेती हूँ कुछ भी, बचा खुचा जो बचे रहते हैं ना खाना, कुछ भी बचा खुचा खा लेती हूँ माँ। लेकिन तेरे जैसे मुझे कोई पकवान बना के नहीं खिलाता माँ। आज एक बेटी पूछ रही है तुझसे, क्या मैं तेरी यादों में जिंदा हूँ माँ। जब तुझे खुद से अलग ही करना था मुझे, जब तुझे खुद से अलग ही करना था मुझे, तो अपने सीने से लगाया क्यों माँ। जब तुझे खुद से अलग करना ही था मुझे, तो अपने सीने से लगाया ही क्यों माँ। एक बेटी पूछ रही है तुझसे, क्या मैं तेरी यादों में जिंदा हूँ माँ। क्या मैं खुलकर हंस नहीं सकती, क्या मैं खुलकर हंस नहीं सकती। अच्छे से सुनिएगा, शादी के बाद की बात है। जब हम लड़के रहते हैं ना तो ग्रुप में हंसते खेलते कूदते मज़ा मौज मस्ती चलती है और वहाँ पे कोई पाबंदी नहीं रहती है। लेकिन जब हम शादी करते हैं तो उसके बाद क्या होता है, आप अच्छे से सुनिएगा। क्या मैं खुलकर हंस नहीं सकती, क्या मैं खुलकर हंस नहीं सकती, क्या मैं चिल्लाकर बोल नहीं सकती। क्या मैं खुलकर हंस नहीं सकती, क्या मैं चिल्लाकर बोल नहीं सकती, क्या मैं चैन से सो नहीं पाती, क्या मैं अपने मर्जी से सो नहीं सकती, अपने मर्जी से उठ नहीं सकती, अपने मर्जी से कर नहीं सकती कुछ माँ। ये कैसा सौदा कर दिया है तूने मेरी माँ, ये कैसा सौदा कर दिया है तूने मेरी माँ। एक बेटी पूछ रही है तुझसे, क्या मैं तेरी यादों में जिंदा हूँ माँ। एक बेटी पूछ रही है तुझसे, क्या मैं तेरी यादों में जिंदा हूँ माँ। ये बहुत ही इमोशनल कविता है मेरी,
ये शादी के बाद मैंने अकेले में लिखे थे रात को, वो भी पसंद आया तो ज़रूर बताएं। ये कहाँ, हाँ मैं थोड़ा इमोशनल हो जाती हूँ बोलते बोलते, हो जाती हूँ गौतम जी, क्योंकि शायर जो होते हैं या जो पोएट लिखते हैं, कविता लिखते हैं, वो दिल की गहराइयों से लिखते हैं, अकेले तन्हाइयों में लिखते हैं, और शायद इसीलिए। चलिए फिर और एक कविता सुनते हैं। अब माँ की बात हुई तो सासू माँ के बारे में भी सुन लेते हैं। और मेरी ये तीसरी कविता है, सासू माँ। जब हम शादी नहीं किए रहते हैं तो सासू माँ के लिए बहुत से अजीब अजीब से ख्याल आते हैं, और उस समय उनके इमोशंस को समझ पाना उतना आसान नहीं होता। जब हम माँ बनते हैं तब शादी करते हैं तब भी नहीं समझ में आता है, बाहर घूमे बाहर रहे पति के साथ तब समझ में नहीं आता है। लेकिन जब हम माँ बनते हैं तब हम अपने सासू माँ के लिए सोचते हैं कि सही यार, उन्होंने भी तो ऐसे ही अपने बेटे को पैदा किया था, इतना मुश्किल से जैसे हम लोग बच्चे को बढ़ा रहे हैं वो भी इतना मुश्किल झेली होगी। तब मैंने ये कविता लिखी थी। माँ शब्द भी जुड़ा होता है, माँ शब्द भी जुड़ा होता है सासू माँ के साथ, माँ शब्द भी जुड़ा होता है सासू माँ के साथ। कितने अनमोल हैं ये रिश्ते, कितने गहरे इसके राज, कितने अनमोल हैं ये रिश्ते, कितने गहरे इसके राज। माँ शब्द भी जुड़ा होता है सासू माँ के साथ। 9 महीने पेट में पालती, 9 महीने पेट में पालती, खुद भूखी रहकर भरपेट खाना खिलाती, रात रात भर जग कर उन्हें सुलाती। 9 महीने पेट में पालती, खुद भूखी रहकर भरपेट खाना खिलाती, रात रात भर जग कर उन्हें पालती। फिर भी अपने जिगर के टुकड़े को मेरे हाथों सौंप देती। फिर भी अपने जिगर के टुकड़े को मुझे सौंप देती, और रखना मेरे बेटे का ख्याल, रखना मेरे बेटे का ख्याल बोलती। तभी तो जुड़ा होता है माँ शब्द सासू माँ के साथ। कितने अनमोल हैं ये रिश्ते, कितने गहरे इसके राज। बचपन में जो अपने बहू के सपने देखती, अच्छे से सुनिएगा, एक माँ की इमोशंस का है, वो मेरे सासू माँ हो सकती है लेकिन एक माँ है, उनके इमोशंस को समझिएगा। बचपन में जो अपने बहू के सपने देखती, पोता पोती के लिए स्वेटर बुना करती। बचपन में जो अपने बहू के सपने देखती, पोता पोती के सपने लिए स्वेटर बुना करती। एक एक पैसा जोड़कर मेरे लिए कानों की बाली और नाकों की नथनी लेती। एक एक पैसा जोड़कर मेरी सासू माँ बचपन से, इनके बचपन से ही एक एक पैसा जोड़कर मेरे लिए कानों की बाली और नाकों की नथनी लेती। अगर सुना भी दे 2-4 गुस्से में, अगर सुना भी दे 2-4 गुस्से में, तो कौन सी मेरी नाक कट जाती। तभी तो जुड़ा होता है माँ शब्द सासू माँ के साथ। कितने अनमोल हैं ये रिश्ते, कितने गहरे इसके राज। जो हर बार मुझसे अपनी तुलना करते हैं ना सासू माँ, जो हर बार मुझसे अपनी तुलना करती, जो हर बार मुझको खुद से बेहतर बताती। वो हमेशा
खुद को मुझसे बेहतर बताती। एक कंपैरिजन होता है शादी के बाद, जब बहू आती है तो तुम खाना अच्छा नहीं बनाती हो, इसमें नमक कम है, इसमें दाल कम है, इसे अच्छे से नहीं बना है। तो जो बार बार मुझसे अपनी तुलना करती, इरादा बस एक कि खुद को मुझसे बेहतर बताती। प्यार भी तुझसे ज्यादा मैं अपने बेटे से करती। अच्छे से सुनिएगा, प्यार भी मैं तुझसे ज्यादा अपने बेटे से करती। इरादा बस एक कि छीन ना ले जाए मेरा लाल मुझसे, इस खौफ में जीती। शादी के बाद एक माँ, प्यार भी तुझसे मैं अपने बेटे से ज्यादा करती। इरादा बस एक कि छीन ना ला जाए मेरे लाल को मुझसे, हर बार इस खौफ में जीती। इसीलिए तो बार बार अपना हक जताती। तभी तो जुड़ा होता है माँ शब्द सासू माँ के साथ। कितने अनमोल हैं ये रिश्ते, कितने गहरे इसके राज। माँ, सासू माँ, तेरी जगह अनमोल है माँ, तेरी जगह तेरा प्यार अनमोल है माँ, तू हर रूप में अग्र पूजनीय है माँ। सासू माँ, तेरी जगह तेरा प्यार अनमोल है माँ, तू हर रूप में अग्र पूजनीय है माँ। तेरी तुलना तो किसी से मत करना, ना मुझसे भी करना। तू जैसी भी है वंदनीय है माँ, तू जैसी भी है वंदनीय है माँ। तू बनकर हमारी धरती, तू बनकर हम दोनों की, हमारे परिवार की, मेरे बेटे की, मेरी, इनकी, तू बनकर हमारी धरती और पापा बनकर हमारे आसमां। चलना बनाते हैं अपना एक सुंदर सा जहां। तभी तो जुड़ा होता है माँ शब्द सासू माँ के साथ। कितने अनमोल हैं ये रिश्ते, कितने गहरे इसके राज। तो बताइए कैसी लगी सासू माँ के ऊपर मेरी कविता। और अब माँ हो गए, सासू माँ आ गए, एक बेटी, और अब बाबुल के ऊपर, हमारे पिताजी के ऊपर। दिल के रिश्ते में हमारे पिता सबसे महान हैं, जो अपने फीलिंग्स को छुपा के रखते हैं और माँ पेट में पालती है और वो दिमाग में रखे रहते हैं। और उन्हीं के ऊपर मेरी ये लिखी कविता है बाबुल। कितने जन जुड़े हैं अपने ही घर में हम बेगाने हुए, जानता हर कोई फिर भी अनजाने हुए। तलाश है जिस चीज की वो वहाँ नहीं है, लगता है जैसे हम ही यहाँ ही नहीं रहे। गौतम जी बहुत बढ़िया लिखा है आपने। आचार्य जी हाँ सही में सासू माँ के लिए लिखी हूँ। प्रमोदिनी जी अच्छा 34, थैंक यू प्रमोदिनी जी, थैंक यू शिव जी। इमोशनल कर दिया मैंने आपको मीणा जी। आप भी जब बोलते हो तो हम इमोशनल हो जाते हैं। क्या लेके आया वंदे, क्या लेके जाएगा, 2 दिन की जिंदगी है, 2 दिन का मेला। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, एक दूसरे को हंसाते रहिए, अपने परिवार में खुश रहिए। जब रिश्तेदारों से मिलते हैं या किसी से मिलते हैं तो हंस के बात कीजिए, क्योंकि हंसी जो होती है ना तो हम उसके मालिक होते हैं। हंसी लाने के लिए किसी के पास हाथ फैलाना नहीं पड़ता, हंसी लाने के लिए किसी के पास झुकना नहीं पड़ता। ये हमारे खुद की कमाई है, इसीलिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। सबके सामने, रिश्तेदारों के सामने, लोगों के सामने जब भी आए तो हंसते मुस्कुराते रहिए। चलिए बाबुल के ऊपर और एक सुनते हैं। बाबा मैं तेरी आंगन की हूँ वही फूल। बाबा मैं, थोड़ी इमोशनल कविता है, शायद फिर मैं रो दूँ। बाबा मैं तेरी आंगन की हूँ वही फूल, जिसे चाह कर भी ना तू भुला पाए।
जिसे चाहकर भी ना तू भुला पाए और ना मैं गई हूँ भूल। बाबा मैं तेरी आंगन की हूँ वही फूल। माना के फूल गुलाब का सभी को पसंद है, माना के फूल गुलाब का सभी को पसंद है, पर सुंदरता में भी होते हैं कांटे, पर सुंदरता में भी होते हैं कांटे, ये तूने सिखाया था मुझे बाबुल। बाबा मैं तेरी आंगन की हूँ वही फूल। कितने मिलते जुलते शब्द है ना बाबा, कितने मिलते जुलते शब्द है ना बाबा, बाबुल की मैं बुलबुल। कितने मिलते जुलते शब्द है ना बाबा, बाबू की मैं बुलबुल। गाती गुनगुनाती रातों में अपने हर जख्मों को जाती भूल। बुलबुल एक चिड़िया होती है जो रातों में गुनगुनाती है, गाती है। कितने मिलते जुलते शब्द है ना बाबा, बाबुल और बुलबुल। आज तेरी बुलबुल गाती गुनगुनाती रातों में और अपने हर जख्मों को जाती भूल। याद है मुझे उन कंधों पर बिठाकर भीड़ में तेरा वो मेला दिखाना, याद है मुझे उन कंधों पर बिठाकर भीड़ में तेरा मेला दिखाना। जब मेला देखने जाते हैं तो वहाँ पे जब हम छोटे से रहते हैं तो हमको दिखता नहीं है, तो बाबा ऐसे उठा लेते हैं, कंधे पे बिठाते हैं और हमको मेला दिखाते हैं। मुझे याद है, शायद आप लोगों के साथ भी हुआ होगा ऐसा। याद है मुझे उन कंधों पर बिठाकर भीड़ में तेरा मेला दिखाना, वो मेरा रोना धोना जीत करना खाना छोड़ देना और सिरहानों पर, वो मेरा रोना धोना खाना छोड़ देना जीत करना और मेरे सिरहानों पर तेरा वो समोसा और जलेबी रखना। मेरा फेवरेट है समोसा और जलेबी। तो जब भी मैं गुस्सा करती थी मेरे बाबा मेरे सिरहाने रख देते थे, मैं नहीं खाती पीती थी, तो गरम गरम समोसा और जलेबी ला के सिरहाने रख देते थे और समोसा की महक से मैं पूरा ये हो जाती थी, लेकिन मुँह फुला के बैठे रहती थी। तो उसके ऊपर है, याद है मुझे उन कंधों पर बिठाकर भीड़ में तेरा मेला दिखाना, वो मेरा रोना धोना जीत करना खाना न खाना छोड़ देना खाना और गुस्सा करना और तेरा जलेबी समोसा ला कर के मेरे सिरहाने पर रख देना, मेरे पसंद के सारे चीज खरीद देना। बाबा मैं तेरी आंगन की हूँ वही फूल, जिसे चाह कर भी ना तू भूल पाए और ना मैं गई हूँ भूल। बाबा मैं तेरी आंगन की हूँ वही फूल। आज कोई नहीं है बाबुल, आज कोई नहीं है बाबुल, बस थक कर सो जाती हूँ। आज कोई नहीं है बाबुल, बस थक कर सो जाती हूँ। गीले तकिए में सिमट कर रह जाती हूँ, गीले तकिए में सिमट कर रह जाती हूँ। बस एक परत सा बैठ गया है दर्द भरी वो धूल, एक परत सा बैठ गया है दर्द भरी वो धूल मेरी जिंदगी में, जो हर रोज मैं साफ करती अपने आंसुओं से, पर ना धुलता बिल्कुल। बस एक परत सा बैठ गया है दर्द भरी वो धूल मेरी जिंदगी में, हर रोज साफ करती मेरे आंसुओं से, जिसे ना सहा जाता मुझसे। और बाबुल मैं तेरी आंगन की हूँ वही फूल, जिसे चाह कर भी ना मैं भुला पाऊँ ना तू, जिसे चाह कर भी ना तू भुला पाए और ना मैं गई हूँ। कभी ना गई मंदिर मस्जिद, अच्छे से सुनिएगा। मैं पहले मंदिर मस्जिद भगवान पे उतना नहीं था, क्योंकि मैं अपने माता पिता को जीता जागता भगवान मानती थी।